ಯುಗಾದಿ ಸಂಕುಳೇ ನಿಮಜ್ಜತೋಧನ ಸಾಯಾದ ಖನ್ನಳೇಶ್ವರ ସୈନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ସଞ୍ଜୀବିତ କରନ୍ତୁ। ଦେବତା ଓ ଦାନବଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ସର୍ବଦା ଯୁଦ୍ଧ ଲାଗି ରହିଛି। ଆମେ ଅମର ସର୍ବଶକ୍ତିମାନ ହେଲେ ମଧ୍ୟ ଦାନବମାନଙ୍କୁ ଯୁଦ୍ଧରେ ପରାସ୍ତ କରିପାରୁନାହୁଁ, କାରଣ ଦାନବ ଗୁରୁ ଶୁକ୍ରାଚାର୍ଯ୍ୟ ସେ ସଞ୍ଜୀବନୀ ମନ୍ତ୍ର ଦ୍ୱାରା ମୃତ ଦାନବମାନଙ୍କୁ ପୁନର୍ଜୀବିତ କରିପାରୁଛନ୍ତି। କି ଉପାୟରେ ଏହାର ପ୍ରତିକାର କରାଯାଇପାରିବ ଆପଣମାନେ ଚିନ୍ତା କରନ୍ତୁ। ଏକମାତ୍ର ଉପାୟ ହେଉଛି ମନ୍ତ୍ରହରଣ। ମନ୍ତ୍ରହରଣ ତାହା କିପରି ସମ୍ଭବ ଗୁରୁଦେବ? ମନ୍ତ୍ରହରଣର ଉପାୟ କେହି ଯଦି ଶୁକ୍ରାଚାର୍ଯ୍ୟଙ୍କ ଠାରୁ ସଞ୍ଜୀବନୀ ମନ୍ତ୍ର ଶିକ୍ଷା କରିପାରେ, ଶୁକ୍ରାଚାର୍ଯ୍ୟଙ୍କର ମନ୍ତ୍ର ଅସିଦ୍ଧ ହୋଇଯିବ। ଶୁକ୍ରାଚାର୍ଯ୍ୟ କ'ଣ ଏ ମନ୍ତ୍ର ଶିକ୍ଷା ଦେବେ? ଅସମ୍ଭବ, ଶୁକ୍ରାଚାର୍ଯ୍ୟ ସେ ମନ୍ତ୍ର କାହାରିକୁ ଦେବେ ନା। ତେବେ ମଧ୍ୟ ଜୀବନ ପଣ କରି ମନ୍ତ୍ରହରଣ କରିବାକୁ ହେବ, ଏହା ବ୍ୟତୀତ ଅନ୍ୟ ଉପାୟ ନାହିଁ। ଏ ଅସମ୍ଭବକୁ କିଏ ସମ୍ଭବ କରିବ? ସ୍ୱର୍ଗକୁ ଦାନବଙ୍କ କବଳରୁ ରକ୍ଷା କରିବା ପାଇଁ କିଏ ଆତ୍ମବଳି ଦେବ? ତେବେ କ'ଣ ମାତୃଭୂମିକୁ ରକ୍ଷା କରିବା ପାଇଁ ଜଣେ ହେଲେ ସ୍ୱର୍ଗବାସୀ ପ୍ରସ୍ତୁତ ନୁହନ୍ତି? ମୁଁ ମଠକୁ ଯାଇ ମନ୍ତ୍ରହରଣ କରିବାକୁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ଅଛି। ଧନ୍ୟ କଛ, ଦେବଗୁରୁ ବୃହସ୍ପତିଙ୍କର ଉପଯୁକ୍ତ ପୁତ୍ର ତୁମେ। ଏହି ଦୁଃସାହସିକ କାମ ପାଇଁ
ସ୍ୱର୍ଗର ଇନ୍ଦ୍ରାସନ ତୁମ ପାଖରେ କୃତଜ୍ଞ ହୋଇ ରହିବ। ଏଥର ସଭାଭଙ୍ଗ ହେଲା। ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ କେତେକ ଗୁରୁତର ତଥ୍ୟ ପ୍ରକାଶ କରିବାକୁ ଚାହେଁ। ଜାଣେ ପିତା, ଦାନବମାନେ ଆମର ଶତ୍ରୁ, ସେମାନେ ମୋତେ ସନ୍ଦେହ କରିବେ, ବିଦେଶୀ ଗୁପ୍ତଚର ବୋଲି ମୋତେ ହତ୍ୟା କରିବେ। ସବୁ କଥା ଜାଣି ମଧ୍ୟ ମାତୃଭୂମିର ସୁରକ୍ଷା ପାଇଁ ତୁମେ ଆତ୍ମବଳି ଦେବାକୁ ଯାଉଛ। ତୁମର ପିତା ଭାବରେ ମୁଁ ଗର୍ବ ଅନୁଭବ କରୁଛି, କିନ୍ତୁ ମନେ ରଖ, ଶୁକ୍ରାଚାର୍ଯ୍ୟ ଅମର, ସ୍ୱୟଂ ବ୍ରହ୍ମ। ଅତୀତରେ ମୁଁ ଇନ୍ଦ୍ର, ଇନ୍ଦ୍ରଙ୍କର କନ୍ୟା ଜୟନ୍ତୀ ବହୁବାର ତାଙ୍କ ସହିତ ଛଳନା କରିଛୁ, ଆଉ ପରାସ୍ତ ହୋଇଛୁ। ତେଣୁ ମୋର ସନ୍ତାନ ବୋଲି ପରିଚୟ ପାଇଲେ ସେ କେବେ ହେଲେ ତୁମକୁ ବିଶ୍ୱାସ କରିବେ ନାହିଁ। ପିତା, ଆପଣଙ୍କ ଆଶୀର୍ବାଦରୁ ବେଦ, ଶାସ୍ତ୍ର, ନୃତ୍ୟ, ଗୀତ, ଅସ୍ତ୍ରଚାଳନା ସବୁଥିରେ ମୁଁ ପାରଙ୍ଗମ। ଦାନବ ରାଜ୍ୟରେ ପହଞ୍ଚି ମୋର କର୍ମପନ୍ଥା ସ୍ଥିର କରିବି। ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ ମୁଁ ଯେପରି ଗୁପ୍ତଚର ଭାବରେ ସଫଳ ହୁଏ। ଶୁକ୍ରାଚାର୍ଯ୍ୟଙ୍କ ଦୁର୍ବଳତା କ'ଣ? ମଦ, ମାଂସ ଆଉ ଆଦରର କନ୍ୟା ଦେବଜାନୀ। ଦେବଜାନୀ, ଧନ୍ୟବାଦ ପିତା। ମୁଁ ପ୍ରସ୍ତାବ ଦେଇଥିଲି, ତେଣୁ ମୁଁ ଆଜି ସ୍ୱର୍ଗରୁ ନିର୍ବାସିତ।
ଆପଣଙ୍କ ପାଦ ତଳେ ଆଶ୍ରୟ ନେବାକୁ ଆସିଥିଲି। ମାତ୍ର ସେ ସୌଭାଗ୍ୟ ମୋର ନାହିଁ। ଅନ୍ତତ ପ୍ରାଣରକ୍ଷା ପାଇଁ ସୁଯୋଗ ଦେଲି, ଉପକୃତ ହୁଅନ୍ତି। ବେଶ, ତୁମେ ଜଗାତିଙ୍କ ସହିତ ଯୁଦ୍ଧ କର। ମନେ ରଖ, ଜଗାତି ହସ୍ତିନାର ସମ୍ରାଟ, କ୍ଷତ୍ରିୟ ଆଉ ମୋର ଶିଷ୍ୟ। ତୁମେ ଯଦି ଆତ୍ମରକ୍ଷା କରିପାର, ନିଶ୍ଚୟ କ୍ଷମା ପାଇବ। ଧନ୍ୟ ହେଲି ଗୁରୁଜୀ। ଆଦେଶ ପାଳନ କରୁଛି। ଆପଣ ମଧ୍ୟ ମୋର ଶତ୍ରୁ ନୁହନ୍ତି, ଆମେ କେବଳ ଗୁରୁଦେବଙ୍କ ଆଜ୍ଞା ଭାବ। କ୍ଷମା ଦେଲି। ଆପଣ ମହାନୁଭବ ଗୁରୁଦେବ, ଏଥର ସଭା ଭଙ୍ଗ ହେଲା। ଆପଣମାନେ ମୋ ପାଇଁ କଷ୍ଟ ସ୍ୱୀକାର କଲେ କ୍ଷମା କରିବେ। ଦେବନ୍ତିକେତନ ବିଶ୍ୱାୟ ସୂର୍ଯ୍ୟ
स्वस्तिर्भवतु सर्वेषां शान्तिर्भवतु सर्वेषां पूर्णं भवतु ॐ अग्निमीळे पुरोहितम् यज्ञश्च देवमृत्युजम् ॐ त्र्यम्बकम् जजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुक्मिवबन्धनान् मृत्युमुखमामृतात् ॐ शान्ति ॐ शान्ति ॐ शान्ति ॐ शान्ति ॐ शान्ति ॐ शान्तिः सागर मिले मोती स्नेहर मिले साथी हो सागर मिले मोती स्नेहर मिले साथी साथीर मिले प्रीति प्रीतिर मिले शांति बोलो बोलो शांति ओम शांति ओम शांति सागर मिले मोती घर मिले साथी हो सागर मिले मोती घर मिले साथी साथीर मिले प्रीति प्रीतिर मिले शांति बोलो बोलो शांति ओम शांति ओम शांति निया
प्रेम शिष्य हाँ बहुत प्रेम शिक्षा नौ अरे अरे कौन है मतंग दंड बैठक मारी मुदगर बुले देह सारा पीड़ा गोड़ हाथ आउ चलुनी ज्वर भारी ज्वर दस पंद्रह दिन अभ्यास कले देह पीड़ा छाड़ जाए एत कष्ट किए कर प्रेम लगे जदि सहज उपाय थाए तेरे शिखाओ हौ शुण स्त्री को विपद बेले साहय कले से खुशी हूँ विपद माने हाण मोर बेक देखक हम ना बाघ मुह को डेई पड़े हम ना मन कर से पाद कंटा पशिले तमें काढ़ दबो से कष्ट कम सब तमें करद मौजिया कथा कही हसैब गीत गाई तार मन भूल गुरुदेव आश्रम अच्छा स्वयं सेनापति काल केतु जे गुप्त संवाद नहीं आसी ये कौन नुआ चित स्वर्ग देवपुत्र देवता गुप्तचर गुप्तचर नुहे गुरुदेव शिष्य देवता माने खूब चालाक ना दुर्मी चल ए दानव मैंने तुमको शांति में रहा देवे तुम्हें यठाक आसी भूल कर गुरुदेव को दया थी मोर भय कौन महाराजा वृषपर्वा कह कच मोर शिष्य तार व्यवहार जदि सन्देहजनक किसी देखे मुझे तार शास्ति विधान कर हस्तिना महाराज जजाति विषय रे हाँ राजकन्या शर्मिष्ठार योग्य महाराज जजाति से बहुत विषय निष्पत्ति मुझे जनईबी बर्तमान तुम्हें आस गुरुदेव को जय बाबा कौन मा आपणा सब विषय शिक्षा दौरान किंतु कला विषय कि तोर पिता सिना कलार पुजारी किंतु से तो निजे कलाकार नुहे बाबा देवपुत्र कच नृत्य संगीत विशारद आपण का आदेश है से आमको कला शिक्षा दिंते कच गांधर्व विद्यार से निपुण बेस मु कच को आदेश देवी से तुमको नृत्य संगीत शिक्षा देव तारी झेनु तारी तरी झम तारी झेनु तारी तरी झम
ଚିନ୍ତାର ବିଷୟ। ଶତ୍ରୁପକ୍ଷ ଲୋକଙ୍କ କଥାରେ ବିଶ୍ୱାସ କରି ଗୁରୁଦେବ ଆମକୁ ବିପଦର ସମ୍ମୁଖୀନ କରିଛନ୍ତି। ରାଜନୀତି ଅନୁସାରେ ଶତ୍ରୁନାଶନ କଲେ ସର୍ବନାଶ ହୁଏ, କିନ୍ତୁ ଗୁରୁଦେବ ଯେ ଗୁରୁଦେବଙ୍କ ଅଜାଣତରେ ଯଦି କରିପାରିବ ନିଶ୍ଚୟ ପାରିବ ମହାରାଜ, ଖାଲି ଆଦେଶକୁ ଅପେକ୍ଷା କରିଛି। ବେଶ, ଆଦେଶ ଦେଲି ଯା। ହଁ ଶୁଣ, ଏଇ ମୋର ଆମନ୍ତ୍ରଣ ପତ୍ର, ଏହା ମହାରାଜ ଯଯାତିଙ୍କୁ ଦେବ। ସେ ହସ୍ତିନା ଫେରିବା ପଥରେ ଯେପରି ମୋର ଅତିଥି ହୁଅନ୍ତି। ଖୁବ୍ ସୁନ୍ଦର ତ ମୋ ନିଃସଙ୍ଗ ଜୀବନର ସାଥୀ ମତେ ଦେବେ? ତାହେଲେ ମୁଁ ପୁଣି ସାଥି ହରାଇଯିବି ଯେ। ଖୋଜି ନେବେ ଆଉ ଗୋଟେ ସାଥୀ? ଖୋଜି ଖୋଜି ଏଇ ଆଶ୍ରମରେ ତାକୁ ମୁଁ ପାଇଛି, କିନ୍ତୁ ଧରିପାରୁନି। ଉଡ଼ା ଚଢ଼େଇ ତ ସହଜରେ ଧରା ଦିଏନି। ତେବେ ସାଧ୍ୟ ସାଧନା କଲେ ମୁଁ ତାକୁ ଧରିପାରିବି? କାହିଁକି ପାରିବେନି, ହୁଏତ ଚଢ଼େଇଟି ଆପେ ଆପେ ଧରା ଦେଇପାରେ। ସତ? ତେବେ ସାଥିଟିକୁ ନେଇଯାଅ। ଆଉ କହିଦିଅ, କେବେ ପାଇବି ମୋ ମନର ସାଥିକୁ? ଚେଷ୍ଟା କରନ୍ତୁ, ପାଇଯିବେ। ଓମ୍ ଶୁଭମସ୍ତୁ। ଯାଅ ବତ୍ସ, ତୁମର ଶିକ୍ଷା ସମାପ୍ତ ହୋଇଛି, ଏବେ ତୁମେ ରାଜକାର୍ଯ୍ୟରେ ମନୋନିବେଶ କର। ଯଥାଜ୍ଞ ଗୁରୁଦେବ। ମହାରାଜ ଦୋଷପର୍ବାଙ୍କର ନିମନ୍ତ୍ରଣ ପାଇଛ? ପାଇଛି ଗୁରୁଦେବ। ମୋତେ ସାଙ୍ଗରେ ଘେନିଯିବା ପାଇଁ ତାଙ୍କର ଦୂତ ଅପେକ୍ଷା କରିଛି। ବିଦାୟ। ଆପଣ ଆଶ୍ରମ ଛାଡ଼ି ଚାଲି ଯାଉଛନ୍ତି? ହଁ ଦେବଜାନୀ, ମୋ ଶିକ୍ଷା ଶେଷ ହେଇଛି। ଆଉ ମହାରାଜାଙ୍କର ଦର୍ଶନ ପାଇବିନି ବୋଧେ? ନା, ଆଉ ବୋଧେ ଦେଖା ହବନି। ଅନେକ କଥା ଅଖୁଆ ହୋଇଗଲା। କୁହନ୍ତୁ ନା, ମୁଁ ଶୁଣିବାକୁ ଅପେକ୍ଷା କରିଛି।
ना मोर किसी न कहवा उचित तमें ब्राह्मण कन्या आ क्षेत्र आम एक ही पारे जिते बर दूरे जावा भल गोटे अनुरोध कर रख निश्चय रखी कहतु पक्षी मत दिय तुम ये स्मृति टेक अंत मो पाखे था साथी नहीं अवहेला कर बर अति जत्न साइज रखी तुम स्मृति विदाय बाटर से फेर ठीक अच्छे चारि पाखे लुचि रुह जमी खसी न जाए जा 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 बाबा देवपुत्र को हत्या कर जाएगी अपन तंग संजीवित करूं तो दर्जु धर्मा मुझे देखे कौन है जी पुनर्जीवन दियं तो बाबा संजीवित करूं तो बाबा आपन को संजीवित कर देवपुत्र आउ भय ना पुत्र मोर शुक्राचार्य हृदय जय कर केवल पितार नुहे कन्ार हृदय जय कर मोर मन हुए से जदि देवजानी मुहरे बांधी हो पृथ्वी रही जाए कच जदि आम सहित विश्वासघातकता करे असंभव कच मोर पुत्र तार दायित्व से बेस बुझे आम अजथार ब्रत हो किए तुमको हत्या करता जान सेनापति कालकेतु और सैन्य मैंने दोष पर्पर एड़े साहस मोर बारंबार बारण सत्ते से तुमको बेस मुझ पर्व सहित साक्षात कर राजकुमारी देखिले स्वर्ग देवता चुप हस्तिनाथ सम्राट को शर्मिष्ठ स्वागत जनाऊ मोर शुभेच्छा ग्रहण करियो राजकुमारी आश्रम निश्चय
देवजानी के देखी थी हाँ आपन तक जानते हाँ सिजी मर बांधे थे ओ गुरुदेव का आश्रम मरे मैं मत ही अकबर से थी अद्भुत से देवजानी स्वच्छ चंचल गिरी निश्चरी अम्मू परिचय जो थे सुजोग पाई तेरे अपन धीरा कंफीरा नदी परी मने होंती इतने शीघ्र जान कर ले आखी धारी शान दिया बुद्धि धारी से क्यों राजकुमारी कौन सा महाराज मौने की बीजे करी बेटे प्रथम साक्षात रे किछ उपहार दवा भी थी तेनु एई मो सामान्य उपहार महाराज को उपहार को राजकुमार को अस्वीकार करी दे देंत महाराज पिंधे दियो तो पटरे कंटा भी चलो कहीं सी मारे आड़ी से कौन हम प्रेम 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 से जिन तू से कष्ट कथा किसी बुझी पार्बुन चल आम सेपटे लुचि जा सी आसी कंटा मारे देखू किमी प्रेम कर जटा चाली रे गज गमनित कहल मत ना हाथी भाया बैकनाटा गज गमन कर मुग चल पक हाथी भाया कहा कथा कौच रे सरी गला रे एटा कौ पलिगला जा जा कटा काट ये बस तुम प्रेम देखी मूर्ख अपगंड बुढ़ी किए प्रेम कर रे खाली कौन युवती की प्रेम कर सरी गला रे तुमको गात पोसा कहला नाई नाई ता जीभ खसीगला से रही जला को पांच पाखे मार दिंती केड़े मूर्ख जीव आसा बाटर कंटा पक जहाँ बुझे पीवा कर था सी काम करे आगे पांच कि तंत्र दाँच तो मगे दिखाला मुझे शुणुजे जटा चल पल प्रेम प्रेम नुह मूर्ख एणिकी प्रहार हब तुम शिष्य सब कामना कैनी कान मान आप विद्या ज्ञान पाखे मोर राज ए भूल आगे करी ना आसन विश्राम करी ना मुश्रम को फेरी जी देवजानी को संवाद दि मुझे प्रस्तुत से आसला शर्मिष्ठा सहित साक्षात करने ना ए भोग विलास गंधरे मो निश्वास बंद हो जाऊ देवजानी धनर गर्व यही अहंकार एमती तुमको चिन्ह पार नहीं तुम्हें कौन से शर्मिष्ठा जे कि गोटे वर्ष आश्रम रही अनेक समय से एक भावे ए भोग विलास एत अभ्यास हो गलाजे आउ बोध आश्रम रही पार राजसुख तुम कौन इच्छा हुए ना इस मु घृणा कै मु इच्छा कले सात राजर धन मत बाबा देवे कि कौन हम इस मानने तुमर बाबा जीवन नहीं जानती आ मोर बाबा जीवन दे पारती मोर बाबा पाखे राजशक्ति हाथ पताए देवजानी तुम बाबा को कही हत्याकांड बंद कर नचे परिणाम पर मुदाई हेबी विदाय
गर्व अहंकार तुमर भी किसी कम नहीं देवजानी ए परिणाम तुमको ही भोग करने को पड़ो जानी
पृथ्वी को आसी मु नुआ जीवन पाई मुझे पृथ्वी एत सुंदर स्वर्ग ठार भी स्वर्ग ठार भी बेसी सुंदर तुम्हें कौन तुम्हें खूब सुंदर जो तुमको पानी रु उद्धार कले तुम अचेत देह मो छाती लोटी जाता मुहूर्त को पाई भावी तुम्हें मो एकांत जी मत जीवन दे मत रक्षा कर पूर्ण अधिकार अच्छे मो पर देवपुत्र तुम्हें भूल कर देवजानी मो जीवन किसी स्थिरता नहीं दानव माने से पुणी केते बेजे मते हत्या करिवे आपण मते जीवन दैचंती मु आपन को रक्षा करिवे बाबा पाखरे संजीवनी मंत्र थिबा जे अमर भय कण प्रकृतरे गुरुदेव अद्भुत मंत्रण अधिकारी ए मंत्र कण आउ के सिखनांती ना ए मंत्र देवदेव महादेव बाबा को देथिले बाबा अन्य कहार के मंत्र सिखेनांती संजीवनी मंत्र बाबांकर निजस्व संजीवनी मंत्र जो मोर सैन्य माने थर को थर जीवन पाई युद्ध करुछंती जानो जाने गुरुदेव को साहय बिना आपण को उपाय ना एमती कि हे शत्रु को साहय कले आपण नीरव रहा बाध्य तुम्हें ठीक कही राणी गुरुदेव का बिना मो असहाय निरुपाय हो जी छाड़ शर्मिष्ठार मतामत किसी बुझल महाराज जजाति ताको युद्ध करिसंती ए विवाह से सुखी हेबो तबे विवाह रो समय स्थिर करिवा पई मु राजज्योति संकु आदेश दिए हां सर्निष्ठर विवाह शीघ्र होइ जा भलो ए विवाह निश्चय हबो रानी तुमे निश्चिंत रहो हाते भाई कोन सरिला आज खाली चाहे चाहे दिन बीती जाऊ जीवन में किसी करी तम हाथ में किसी हबनी उठ पानी उठ अरे सी विपद पड़े सीना मुझे कि देखा शत्रुटा कर तुम्हें ये जदि कहीं भी जन को भिड़ा उठा कर तुम्हें उद्धार कर पार ए मारिकी तर मुंड फटे अत्ये एत साहस तुम अच्छी हाउ बेल आसु देखा तो फेरला बेल को मु प्रस्तुत हो जाए आज यहाँ राक्षस तते आक्रमण कर राक्षस डरनी आमे आमे दौड़ी पड़े जाय जाय नाय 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 आमे जाय नाय तत्ते खा नाय नाय ताको खा आज जीवन गले जाऊ पछे मो वीरत्व देखे देवी
तमें डरनी चट्टा डर चु कहीं वीर भाई युद्ध कर से माने जाई छथि परा चट्टा के मातों को खाई गेल ल नहीं मा कौन कथा बताउ छिन ना करो आज ही करीबी छरखा अभी किरजोर मार छुबे आछ मार सतु सतु हाथ गोड़ भांगी दो देखो नहीं खबरदार होशियार आज ही करीबी छरखा देखि लो पळेला छार राक्षस ता मु थौ थौ तमर कोन करबो आसा आसा डरनी मु अछि बण सिपाही खोला पड़िया से गोरु तो आज शुण एथर का हत्या कले चलोनी खंड खंड करी काटी नदी जल में भसई देवाक हम गुरुदेव तार संपूर्ण देहटा को पाई कि जीवन दे पारे जाओ गच बर्तमान एक सुजोग जाओ बृहस्पति इंद्र मोर शत्रु किंतु गच तो मोर किछ अनिष्ट करिनि विषवृक्षर फल विषाक्त हुए तेरे मत गच निर्देश पछरे कि रहस्य अछि ता मते जानिबाक हबो काली दिनुरु आज राति हेगला अथ तर संवाद पाइलिनि एणु देवदानी भी काली ठारु उपवास देवदानी ऋषि कन्या ता पक्षे दुर्बलता असुंदर भार कहि से मातृहरा मोर चारिपुत्र कन्या मध्य केवल सी मो पाखे अच्छे से सब स्नेह मान्यता अजाड़ी देवजानी मोर दुर्बलता मोर भय हुए अति आदर कर भविष्य नष्ट करदे भार्गवी देवजानी को सुखी करने सब असंभव को मध्य संभव कर पारे मो शुक्राचार्य स्वयं ब्रह्म क्षमा कर गुरुदेव आपन को सतर्क करदे मोर कर्तव्य मोर कर्तव्य करदा देवजानी तू कह देना माँ तू कह देना हम देखे कच कौटे अच्छे मत निश्चय फेरी आने देखा
मंत्री महाशय रथ प्रस्तुत करंतु मु वर्तमान शरीर को नहीं गुरुदेव पाख को जीवी जजाति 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 के गुरुदेव आपन कौटी मो वर्तमान विश्वव्यापी रथर शरीर को एकत्रित कर मोटा को संजीवित करी यथा आज्ञा गुरुदेव मंत्री महाशय शरीर को एकत्रित करंतु मणि मा मंगला ते मुंडटा को रख लो मा तले मला मणिष ऊपर दईवाणी मो बेला आज बुढ़ला लो मा मो बेला आज बुढ़ला मा मंगला तते गोटे बड़ भाकुड़ मुंड देवी सत कौच मा बड़ भाकुड़ मुंड देवी मा मालो गुरुदेव शरीर प्रस्तुत कचर आत्मा शरीर में प्रवेश करो आत्मा देह को आसो आत्मा शरीरस्थ हो कली जी राजी रे तुझे मते करे
कछुक संजीवित करवा असंभव कहीं बाबा दानव मैंने कछु को हत्या कर मत मत भोजन पाई कछ बर्तमान मो उदर से कछ को बंचले मोर उदर फाटिज मोर उपाय पाई आपण प्रथम जीवन दिंतु समुद्र शिक्षा दिंतु से बाहरी आसला से ही संजीवनी मंत्र रे आपण को संजीवित करिवे ना ना असंभव कार की संजीवनी मंत्र शिक्षा दिले ना मा ए असंभव मो अपेक्षा से मंत्र आपण के प्रिय तेरे मोर बंची रही लाभ कर देवजनी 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 एको कर सुना छड़ी रंति बाबा आपण को मंत्र ने आपण रहंतु मो आपण कर के हिनवे ना मा ना ना तुझे सुख सच्चर प्राण तथे कष्ट बंची पार देवजानी तुझे मोर बंशर प्रेरणा मा धर्य था मु तो कथा रखी हाँ मा मु कछु जीवन दान कर तुमको पुनर्जीवन देउछि मु तुमको संजीवनी मंत्र शिक्षा देवी स्मरण रख आत्मप्रकाश कर देवराज मंत्र शिक्षा पाई मोर कच जी चमत्कार चक्रांत करा मुझे बुझी पार नी प्रकृत रे गुरुदेव कच बुद्धिमा दुस्साहसी आभिनेता पाखे मोर इंद्र सभा कृतज्ञ हो रही देवजानी मपरिष्कार स्नान सारी आस शीघ्र आस देवपुत्र मो बाबा को संजीवित कर संजीवित कर गुरुदेव निकट था मु अभिनंद अपूर्व सुजोग चलतु कच को सांगे नहीं आसवा धन्य कच तुम सफलता स्वर्ग उपकृत होस क्यों ठीक स्वर्ग को तुम्हें मंत्र शिक्षा कर सारी एठी आउ प्रयोजनक किंतु गुरुदेव को जे संजीवित करिवको हो काहेकि शुक्राचार्य जंकर मृत्यु होई छे संजीवनी मंत्र हमर हस्तगत होई छे एही तो स्वर्गर विजय शुक्राचार्य जंकु पुनर्जीवन देबार दरकार कोन क्षमा करिवे से मोर गुरु से विश्वास करी मते मंत्रधन करिसथिं तांको जीवन न देले मु गुरुद्रोही हेबे कच्चा ठीक कथा कहि छे गुरुद्रोही केबे हेले मंत्र रे व्यवहार करि पारे ना तुमे दुहे मूर्ख मोर आदेश देवराज कहारी इच्छा रे मृत्यु को आसी नथि मो सो इच्छा रे जीवन अपन करी आसी थी आउ सो इच्छा रे फेरी जीव कहारी आदेश रे नुही पुत्र मोर उचित विचार करी छी संजीवनी मंत्र हमर हस्तगत हेई छी आउ भय ख आसंतु देवराज ओ ओ बालिके
मोहिनी कामिनी नायिके मम हृदय बल्लग प्रेमिके मन मोहिनी कामिनी नायिके मम हृदय बल्लग प्रेमिके केळे भावति सुंदरी बालिके हे रस रस रसपति नायिके अपारिके ओहो ओहो बालिके ओहो ओहो बालिके जसे तुम्हें सती नारी तसे अंबे गंगा बारी हे गोरी हे गोरी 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 मुबाल ब्रह्मचारी गेरुवा वस्त्रधारी मुबाल ब्रह्मचारी गेरुवा वस्त्रधारी तथापि काहिकी तथापि काहिकी जद्य विरामणि देखत छाती धक धक भवती अबालिके ओहो ओहो बालिके ओहो ओहो बालिके आगछंतु खेला गरी पुष्प मल्य हस्ते धरी हे गोरी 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 अम्बो को विवाह करी पुत्रवती हुआ नारी हे गोरी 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 दिवस सरबरी प्रेम रे जीव बुड़ी दिवस सरबरी प्रेम रे जीव बुड़ी कह के संतो कहो कि संतस मिलत संतन जद्य भी कुंव कुंव पण दावती अबालिके ओहो ओहो बालिके ओहो ओहो बालिके मन मोहिनी कामिनी नायिके मम हृदय पल्लग प्रेमिके केळे भावति सुंदरी बालिके हे रस रस रसपति नायिके अबालिके ओहो ओहो बालिके अहा अबालिके ओहो ओहो प्रेमिके ओहो ओहो नायिके ओहो ओहो बालिके अहा अबालिके देवजानी मोर सुखी हब ताहि मोर इच्छा से मातृहरा ता प्रति मोर स्नेह अधिक से जपरि केवे अनुभव न करू जे तार मा नहीं बोली मु ता प्रति अवहेला करछि देवजानी सुख पाई आपन असाध्य साधन करिछन्ति ए विवाह एकांत आवश्यक तुम्हें ठीक कहिछ भार्गवी कच देवजानी कर विवाह करि देले मु निश्चिंत आपन मानकर मत क आपण को निष्पत्ति निर्भुल देवपुत्र बाबा को निष्पत्ति करचंती जाना निष्पत्ति आमी जा स्वप्न देखुतलु स्वप्न हां अमर विवाह विवाह हां तम ओ इतना आनंद कथा संजीवनी मंत्र की परी अधिकार करी भी कौन सी उपाय जी खोजी पाऊंगी दिनों परे दिनों बीती जाऊंगी कहाँ चिंतर बुड़ी है चंदू ये संजीवनी मंत्र का तपन करो अद्भुत शक्ति ये शक्ति जी अधिकार करी पारी बो से हब भक्तवा ये सको हाँ जदि कहीं गुरुदेव पेट भितर पशि जापे तो पाइपर ता ना संजीवनी मंत्र पाइबार आने दानव मैंने तुमको हत्या करने को सावे शुक्राचार्य जमाता हवा कम भाग्य कथा नुहे प्रथम तुम बहुत उत्सव में जोग दे सारे हाँ तापर मो निज बहुत कथा चिंता करी अच्छा विदाय पेट भितर पशि जाइपार
ତାହେଲେ ଅବା ସଞ୍ଜୀବନୀ ମନ୍ତ୍ର ପାଇପାର ଗୁରୁଦେବଙ୍କ ପେଟ ଭିତରେ ପେଟ ଭିତରେ ସାରଥି ତୁମେ ବୃଷପର୍ବାଙ୍କ ଦରବାରକୁ ଚାଲ ଦେବପୁତ୍ର କଚ ମହାରାଜଙ୍କ ଦର୍ଶନ ପ୍ରାର୍ଥୀ ଖେନିଆସ ସଦୁର ରାଜସଭାରେ ପାଦ ଦେବାକୁ ତୁମେ ସାହସ କରିଛ ଜାଣ ଏଇ ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ମୁଁ ତୁମକୁ ହତ୍ୟା କରିପାରେ କିଛି ଲାଭ ହେବନି ଦୁଇ ଦୁଇ ଥର ହତ୍ୟା କରି ମଧ୍ୟ ଏଇ ତ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ଆଗରେ ଛିଡ଼ା ହେଇଛି ଆପଣମାନଙ୍କର ଆସ୍ଫାଳନ ବୃଥା ଆସିବାର କାରଣ କେବଳ ଏତିକି କହିବା ପାଇଁ ଯେ ଗୁରୁଦେବ ଆଉ ଦେବଜାନୀ ଥିବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମୁଁ ଅମର ହଁ ନିଜେ ଯଦି ଗୁରୁଦେବ ଅଜାଣତରେ ମୋତେ କେବେ ଭୋଜନ କରିଦିଅନ୍ତି ତେବେ ମୁଁ ତାଙ୍କ ପେଟକୁ ଚାଲିଯିବି ସେ ଅବସ୍ଥାରେ ଗୁରୁଦେବ କ'ଣ ମୋତେ ଜୀବନ ଦେବେ ତାହେଲେ ଅବଶ୍ୟ ମୋର ମରଣ ନିଶ୍ଚିତ ତା ନହେଲେ ମୋତେ ହତ୍ୟା କରିବାକୁ ଅଯଥା କଷ୍ଟ କରିବେନି ବିଦା ମହାରାଜଙ୍କର ଜୟ ହେଉ କ'ଣ ଠିକ କଲ କଚର କଥା ଭାବି ଦେଖିଲି ସେ ଭୁଲରେ ନିଜର ମୃତ୍ୟୁଭେଦ କହିଯାଇଛି କେମିତି ଗୁରୁଦେବଙ୍କ ଉଦରରେ କଚକୁ ଭରି ଦେଇପାରିଲେ ଉପାୟ କଚକୁ ମାରି ନିଆଁରେ ପୋଡ଼ିଦେବା ସେ ଭସ୍ମକୁ ସୁରା ସହିତ ମିଶାଇ ଗୁରୁଦେବଙ୍କ ନିକଟକୁ ପଠାଇଦେବା ଆଉ ସେ ସୁରାକୁ ପାନ କଲେ କଚ ଗୁରୁଦେବଙ୍କ ଗର୍ଭକୁ ଚାଲିଯିବ ଆଉ ନିଜର ଉଦର ଫାଟିଯିବା ଭୟରେ ଗୁରୁଦେବ ତାକୁ କେବେ ହେଲେ ଜୀବନଦାନ କରିବେ ନାହିଁ ମହାରାଜଙ୍କ ଧାରଣା ନିର୍ଭୁଲ ତେବେ ଅତି ଶୀଘ୍ର କାମ ଶେଷ କର ମହାରାଜଙ୍କ ଆଦେଶ ଶିରୋଧାର୍ଯ୍ୟ ଦେବଜାନୀ ଗୁରୁଦେବ ଯଦି ଆମର ଏ ମିଳନକୁ ଅସ୍ୱୀକାର କରନ୍ତି ବାବା ମୋର ସୁଖରେ କେହି ବାଧା ଦେବେନି ମୁଁ ବାବାଙ୍କୁ ଯାହା କହିବି ସେ ନିଶ୍ଚୟ କରିବେ ଭଲ ପାଇବାରେ ଏତେ ଆନନ୍ଦ ଏତେ ପୁଲ କଥା ମୁଁ ଜାଣିନଥିଲି ଦେବଜାନୀ କିନ୍ତୁ ମୋର ଭୟ ହୁଏ ମହାରାଜ ପୁଣି ମୋର ଜୀବନ ନେବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିବି ପୃଥିବୀର କୌଣସି ଶକ୍ତି ନାହିଁ ତୁମକୁ ମୋ ଠାରୁ ଛଡ଼େଇ ନେବ ତୁମେ ଯେଉଁଠି ଯେଉଁ ଅବସ୍ଥାରେ ଥିଲେ ବି ମୁଁ ବାବାଙ୍କୁ କହି ତୁମକୁ ସଂଜୀବିତ କରିବି ସତ କହୁଛ ଦେବଜାନୀ ମୂର୍ତ୍ତି ଅଛି କହ ମୋତେ ଫେରେଇ ଆଣିବ ତୁମ ପାଖକୁ ଦେଛି କହୁଛି ତ ଦେବଜାନୀ ଆଶ୍ରମ ଭିତରେ ଯୋଉ ଗୁଞ୍ଜନ ଉଠୁଛି ତା ଆପଣଙ୍କ କାନରେ ପହଞ୍ଚୁନି ମୁଁ ସବୁ ଜାଣେ ଭାର୍ଗବୀ ମୁଁ ସିଦ୍ଧାନ୍ତ କରିଛି ଦୁଇଙ୍କର ବିବାହ ଦେବି ବିବାହ ଶତ୍ରୁ ସନ୍ତାନ ସହିତ ତାହା ହିଁ ରାଜନୀତି କଚ ଓ ଦେବଜାନୀ ବିବାହ ଯୋଗୁଁ ଦେବଦାନବଙ୍କ ଯୁଦ୍ଧ ସବୁଦିନ ଲାଗି ବନ୍ଦ ହେଇଯିବ ମୋ ଦେବଜାନୀ ସେ ମଧ୍ୟ ସୁଖୀ ହେବ କଚ ପୁତ୍ର ପିତା ଆପଣ ଏ କ'ଣ କରୁଛ ତୁମେ ନିଜର ମୃତ୍ୟୁ ପାଇଁ ଏପରି ଭୟଙ୍କର ଉପାୟ ସ୍ଥିର କଲ କାହିଁକି କ'ଣ ତୁମର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଶୁକ୍ରାଚାର୍ଯ୍ୟ ସ୍ୱ ଇଚ୍ଛାରେ ସୈନ୍ୟ ନିମନ୍ତ ଦେବେ ନାହିଁ ମୁଁ ଯେଉଁ ଚକ୍ରାନ୍ତ କରିଛି କେବଳ ତାହା ଦ୍ୱାରା ଏ ଅସମ୍ଭବ ସମ୍ଭବ ହେଇପାରେ ଦୟାକରି ମୋତେ ମୋ ଇଚ୍ଛା ଅନୁସାରେ କାମ କରିବାକୁ ଦିଅନ୍ତୁ ତୁମ ପାଇଁ ମୁଁ ଚିନ୍ତିତ ତେଣୁ ଆସିବାକୁ ବାଧ୍ୟ ହେଲି ତୁମ ବୁଦ୍ଧି ଉପରେ ମୋର ଆସ୍ଥା ଅଛି ଆଶୀର୍ବାଦ କରୁଛି ତୁମେ ସଫଳ ହେଇ ସ୍ୱର୍ଗକୁ ଫେରିଆସ Thank you.
जय हो। गुरुदेव भजन पाई महाराज मांस मंदिर पठाई वृषपर्वन गुरुभक्ति मत प्रीत कर सब रखार व्यवस्था कर जा नहीं जा पड़ देवजानी प्रतारक गुप्तचर मत छलन भूली संजीवनी मंत्र नहीं तुम्हें चली जीव ना मातृभूमि सेवा निजर प्रेम को बड़ी देवा पड़ी देवजानी मत विश्वास कर तुमको बहुत विश्वास कर महाराज को कम बाधा दे बाबा को नीति भ्रष्ट कर विश्वास मो कथा शुण देवजानी तुम्हें मो कथा शुणाओ बाबा को अनुरोध करी मु तुमको संजीवनी मंत्र दे थी से मंत्र स्वर्ग को नहीं जीवा पे मु देबी नहीं माने मत विवाह करे तुम्हें जदि मरते रहो तेबे से मंत्र अधिकारी तुम्हें हे पारिबो जदि मते छाड़ी स्वर्ग को चली जाओ तेबे मोर अभिशाप स्वर्ग रे पहुंचे मात्र से मंत्र तुम्हें भूली जीवो देवगणी मोर देश स्वर्ग को शत्रु हाथ रक्षा करने मुझे परिश्रम करमें पर्ण कर तुमको अभिशाप दौर चकुल शुक्राचार्य झील बोली तुम जो अभिमानता भांगी जाओ पिता पुत्र सर्वनाश हो गला रानी आउ रक्षा नहीं गुरुदेव विचार बंद से निश्चय क्षमा करिबे ना ना तुम्हें जानी न मुझे जघन्य काम करी मो मनीष मांसर भस्म खाइबा को देसरे विष दे
ଗୁରୁଦେବଙ୍କ ଅଭିଶାପରେ ମୋ ରାଜ୍ୟ ଜଳି ପୋଡ଼ି ପାଉଁଶ ହେଇଯିବ, ଦାନବ ଜାତି ନିଶ୍ଚିନ୍ନ ହେଇଯିବେ। ବାବା, ଦଶକରି ଦାଣ୍ଡକୁ ଭୟ କାହିଁକି? ଚାଲନ୍ତୁ ଆମେ ଆଶ୍ରମକୁ ଯିବା, ଗୁରୁଦେବଙ୍କ ପାଦ ଧରି କ୍ଷମା ମାଗିବା। ତୁ ଠିକ୍ କହିଛୁ ମା, ଆମେ ସମସ୍ତେ ଯାଇ ତାଙ୍କୁ କ୍ଷମା ମାଗିବା। ଆଦରେ ତତେ।
देवजानी आउ की सर्वनाश करबा को आछ राजकुमारी क्या सब घटी जाय छी सेति पै मु क्षमा मांगिबा को आछ छी मु करबा तुमे राजकन्या मु पुनी क्षमा देबि तुमको विद्या आ साधना पाखरे आजि धन प्रतिपत्ति पराजय स्वीकार करछि मते कोन क्षमा करिवन देवजानी आमर एते दिन रो बंधुता को भूली गेल समान स्तर रे बंधुता के शर्मिष्ठा राजा प्रजा भितरे धनी धरित्र भितरे स्वर्ग मर्त भितरे कोन बंधुता है खाली छळना प्रतारणा देवजानी मा अतीत पाई अनुशोचना कर लाभ कौन बाबा आपण उद्धार मोर सब आड़ी अझट पूर्ण कर सब फूल को क्षमा दे किंतु मुझे निज को क्षमा कर पारुनी बाबा जाने मा तोर मनर अवस्था मु अनुभव करुछि किंतु मा एका बस चिंता कले कौन मनर दुख ऋण हुए जहाँ मा सांगसाथी मान सहित मिसी मन परिवर्तन कर राजकुमार जी निजे आसुंती तोर मन परिवर्तन पाए जहाँ मा जा राजकुमारी शर्मिष्ठा का सहित विवाह दिन स्थिर करी महाराज वृषपर्वा संवाद पठाइछंती बेश जहाँ आयोजन करिबा कथा करंतु मु रे पारिधि को जाउछि फेरले से सब कथा बुझी राजकुमार झड़ बर्षा आसानी चलन तो पानी उठी जा पवन उड़ीगला कौन पिंधि पका थंडा धरव मुझे लुगा पिथेवि जा मो लुगा खोज जानी जा राजकुमारी देख ली मो शाड़ी देवजानी पिछे तुम शाड़ी ए मा तरबर ही कौन पिंधि पक जानी पारे दि मो शाड़ी दि ओदा लुगा पिंधे मत शीत लगे जे आरे रुह आउ खंडे लुगा पतरले देदेवि जे दि शीघ्र दि शीतर मो देह थे कौन मो देह लुआ खोल गल कौन अरे ये कौन दियो थर्मी दियो मो लुगा दियो मो तले पड़ जी विजय रुह अरे चल तुम कौन कल देवजन खनि तो छोड़ देला राजकुमार कौन जानी सुन खनि मो छल देला ना कौन ता गोड़ खसी ना कौन कहबा चल देला चल तू पड़ैबा तू जा सारथी कह शीघ्र रथ नै आसिबो जा शीघ्र जा आश्चर्य तमन समस्त फेरी आसलो अस्तव देवजनी काहि शर्मिष्ठा अतर दासी माने कहां को मुहूर्त रे वर्षा आसी जबो गुरुदेव गुरुदेव राजकुमारी आउ संग सखी माने रथ रे बसी चली गेले मते न कही विदाय ननी चली गेले आउ देवजानी तंकु को देखिनी गुरुदेव देवजानी के प्राकृतिक विपर्य मते छाड़ी दे तमन समस्त चली आसिलो देवजानी देवजानी Thank you.
बचाओ, रक्षा करो, रक्षा करो। छड़ी चली जीवनी ना देवजन मु चली जीवनी मा मु यार प्रतिशत नहीं बाबा कहो कौन तू चाहो मु जा जाते को विवाह करबी आओ सरमिष्ठा मोर दासी ही रहबो ना ना या गुरुदेवंकर निष्पत्ति राणी जजाति को विवाह करी देवजानी हेबे हस्तिनार महारानी आउ तांकर दासी हे जीव मोर शर्मिष्ठा किंतु महाराज जजाति तो शर्मिष्ठा को विवाह करबा को इच्छा करथिले शुक्राचार्य को आदेश को के अमान्य करिव राणी गुरुदेवंक अभिशाप रे मोर राज्य ध्वंस हे जीव जाऊ ध्वंस हे जाऊ ए दानव राज्य ध्वंस हे जाऊ आमी समस्त प्राण दऊ किंतु मो शर्मिष्ठा शर्मिष्ठा को देवजान जो दासी करी पारी भी नहीं रानी ये मत दो मो शेष कथा आर्य ऋषि सभार शेष निष्पत्ति उच्च जातिर कन्या को नीच जातिर पुत्र भा करिबा धर्म विरुद्ध एहा प्रतिलोम विवाह ब्राह्मण कन्या देवजानी सहित क्षत्रिय पुत्र जजातिर विवाह असंभव विवाह असंभव या आर्य ऋषि सभार निष्पत्ति किंतु ए विवाह हेबो या शुक्राचार्य निष्पत्ति किंतु क्षत्रिय पुत्र को ब्राह्मण कन्या ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य चंडाल ए वर्ण भेद सृष्टि करछि के की आमे या ईश्वर सृष्ट नहि किंतु आज जाति भेद को भांगि देबा को हबो मानव जातिर कल्याण पई महामानवी के तार धर्म प्रचलित करने को हेबो आउ तार सृष्टा हरि मु शुक्राचार्य देवजानी जजातिर विवाह हेबो निश्चय हेबो बेस महाराज जजाति देवजानी को विवाह करंतु मु किंतु शर्मिष्ठा को दासी करी पारिबि नाहि मु अन्य कोनसी राजांक सहित ताकु विवाह देबी किंतु महाराज ए राज्यर अवस्था कोन हबो दानव जातिर कोन हबो कच विफल हो फेरी जा देवता माने एथर दुई गुण आक्रोश नहीं आमको आक्रमण करेंगे ये अवस्था रे गुरुदेव संजीवनी आम न पाइले संजीवनी पाई कौन मोर एकमात्र कन्या को मत बलि देवा को पड़ो हाँ बाबा अपन राजा ए राज्य प्रजा और जातिर रक्षा करिबा अपन कर धर्म शर्मिष्ठा देवजानी की मरण मुहरे छाड़ी दे भूल करी मत प्राश्चित करने को हेबो बाबा ना तते दासी रूप रे देखिले मु सही पारिबिनी मां बाबा देश पई जाति पई निज बापा मांकर सुख पई जीवन दवा त गौरव आपन दुख करंतिनी बाबा
मन पड़ी मन पड़ी आपने एक साहित्य रखी विदाय बलर शेष सतक मुझे भूली जाई पारे आपण मत भल पाती आवरी प्रमाण दरकार राणी मत विवाह करी तमें खुशी था एति सुख एति आनंद पाइबि बोली स्वप्नर सुधा भावि नथिली जो दिन तुमको उद्धार कली से दिन तुम अजित देह मुहूर्तक भाविली तुम्हें मोर एकांत मोर ना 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 महाराणी क्षमा करिए महाराज प्रथम प्रेम प्रतिध्वनि तमें एवं सुनपार बुझल तृप्ति तमें एमती आदर में परस दे भोजन तृप्ति बसिल कौन ना खाई दियो हाँ ओहो बहुत खुआई दल एटा कौन एटा कौट आसला मोर तो थंसला पेट नाला पेट क्या करदल बाहर तो देखले कौन कह तमें तीन जन घरे कौन कर दिजन जाओ शर्मिष्ठा एका घर ओब जाओ राजकुमारी शर्मिष्ठा यही हस्तिनार महारानी हबार स्वप्न देखुल ना भाभी राजकुमारी बोली संसार तो पाखे मुंड नाइब किंतु आज राजपोशाक पिंधि महाराणी होती किए जो राजवेश मत मरण मुह को ठेली से बेश जीवन सारा तो पिंधि पारे तू दासी आमर मु दासी ही रहीबु किए बड़ बुझिपर धन प्रतिपति ना विद्या तोर बाबा मोर स्वामी एम राजा किंतु मोर बाबा राजांगर राजा तांकर आदेश को कही अमान्य करें मंत्र विद्या और वैज्ञानिक शक्ति पाखे धन सब मथा नुआई रहे हाँ ए घर ओल्ल से देश जाड़ी शीघ्र आसबु मो माँ जना को जाऊँ तू आसिले गहना पिंधि मत अलता लगेदेबु महाराणी क्षमा कर महाराणी अभ्यास नथिला दासी है जिते बड़े अभ्यास कर नहीं मा मु खाइबिनी छी मा पेट पूरा न खाने दुर्बल हो पड़े मु खाइबी जा
मंचाड़ी को हाथ में जोर पाऊनि भल करी पाद मंचाड़ तो देखिबा को मु किंतु शांति रे सोई परुनी देव जानी तुमर स्मृति मते स्वर्ग रे रखि देला मु पुनी फिरि आसी देव जानी चलम संग स्वर्ग को से दिन चली जाई छी आज मु भी भाई तस्त्री ना से विवाह को स्वीकार कर हृदय रो बंधन अपेक्षा देह रो बंधन बड़ होई पारे ना तुमे ओ काहर होई पारो तुमे मोर एका मोर छड़ छड़ मते जा चली जा मु नने मुजी पिनी आसम संग आस बा बंधुतार बेस परिचय दल विश्वास बंधुत्व तुम्हें भाई जान देवजानी मोर तुम्हें मोर क्षणिक भूल सुजोग नहीं आज मोर स्त्री को नहीं जीव मोरी आख्या करे नहीं जाओ देखे भाग्यर एक प्रयास महाराणी सेज सजा को नहीं जाऊँ मोर संतक कौन है दासी हतुरी महाराज सत को देखिले समस्त सन्देह करिबे बेस ताले फेरे दियो से मो अभिशप्त जीवन सांत्वन पारिबिनि छाड़ी बची पारिबिनि
क्षमा करी आशा शर्मिष्ठा मु तुमको नहीं जावाक आसी जी क्या की? तुम वास को आज आम गांधर्व बहुत मोर बह सब कौन कहते हैं आस मो सांगे देख ये बाटे तुम वास को जीव अभिनय करते कष्ट सहवाक मोर दुख ना रूप मु देखिपारे राणी जाओ रात तुम्हें मुझे अपेक्षा कर राजधानी बाहर को जाई छंती देवजानी महारानी कर सत्ते अरे बाहरे मुड़िया पुरुष संध्या रजा घर एक हेले मोर दुई शर्मिष्ठा
केते दिन हला ता देह खराब अछि महारानी अनेक दिन हला ताकु मु देखिनी आरो सुबुने ना कोन म आमे कोन पचारतिनी पुरा कोन एकना कोन दबा किमोना श्रद्धा तुमना तृप्ति या ना सुख या ना आनंद आतंक ये कि नाम कौन जते पिला छ हुए आउरी होबो मु चालिले कोड़े दिबो गुरुदेव का आश्रम रे ब्रह्मचर्य पालन करबी अरे बाहाघर दि वर्ष पूरीनी गंडे पिला ए संसार तमे संभाल एथर मोर छुटी चाली जीव कोड़े पिला को पंखा करो कोना बदल दब तुमरा उ किछिन विश्राम न पाउछि ना मारे मैं बे संपूर्ण सुस्त नगले मारे संध्या करिवे वासे आसन तो सप्तम दिन मो नातिरा जन्म दिन सब उपहार नै पहुंची पारी बात तो आप निश्चिंत रहो हम तुम्हारे नहीं मुझ जन्मदिन पूर्व पूर्व हस्तिने रे पहुंची भी देखो सब काम गोपन रे करिबो देवजानी को कानो को जेपरी कथा न जाए मु सावधान रही महाराज विदाय मु जाए मां आसव छरी अनेक दिन धरी हस्तिने रे रही गरेने देवदानव को युद्ध जगु वृषपर्वा हुए तो मोर अपेक्षा रे थिबे सर्विष्टा तुम्हें एक आदर्श दानव कुल चिरे दिन तुम पाखे ऋणी ही रहिबो सुखी न भव मा मा पुरु पुरु तुम असमय रे देखा माँ सारा दिन तो नाना प्रकार शिक्षा कटी जाए अस्त्र शिक्षा विद्यापाठ अश्व परिचालना बाबा तुम निकट को जीवाई मन बड़ वस्ती रही उठे तुम राजपुत्र तुमर स्थान मार परंत नुह पुरु जाने माँ क्षत्रिय राजार कर्तव्य है प्रजा सुख देखा शत्रु संगे युद्ध करवा आान धर्म तुम सब उपदेश मोर मन अच्छी माँ किंतु तुम्हें एदेश कहीं ना मान अलंकार गुड़ा पिंधा को भल लगे तो हाउ तुम्हें जाओ तेना सेनापति महाशय हुए तो युद्ध विद्या शिक्षा देवाई अपेक्षा करेंगे जाऊँ माँ संध्या बेले पुणी देखा करी Yeah.
हेलो शर्मिष्ठा ए नुआ युवराज टिके नुआ युवराज हाँ एने देखिली ठीक आम युवराज भली बेश पोशाक कांधरे धनु अंटारे खंडा किंतु से तो आम युवराज शेतचंद्र नियंति रानी अंतपुर देखिलो हाँ ए बगीचा आड़े जाऊले मुटिके देखिया से सावधान तुम्हें बालक को हत्या करने को चेष्टा करछ भय नहीं बंधु मु तुमको सहाय्य करने को आसी मूर्ख तुम युद्ध शिकार बाधा देलु तो मु हत्या करी क्षमा करिबो भाई ए लोकटा तुमको हत्या करने को जाउथिला चुप कर से मोर गुरु मते अस्त्र शिक्षा देउथिले बंद कर ए युद्ध दुहे मो संगरे आस महाराज कहते महाराज से आपन को वास को विजय कर छथि मो वास को हां अपेक्षार बसी महाराणी एठे राणी शर्मिष्ठा वास देखा आसते एत बड़ घटना एत वर्ष धरी आप गोपन रखिपारी आपण को बुद्धि प्रशंसा करने को हम तुम्हें जी तुम मन कथा वर्ष वर्ष धरी गोपन रखिपार ताहले मु पारिबिनि काहे मोर मनर कथा माने माने तुम प्रथम प्रेमिक कच जहाँ तुम एपर्त कर तुम देहटा पाई तुम मन नहीं जाइए देवपुत्र महाराज तुम्हें महाराणी हवाक चाहल तुम्हें जे राजा आ राजकुमारी ठार अधिक शक्तिशाली ता तुम्हें प्रमाण करने को चाहल कर तुम्हें आमर व्यक्तिगत स्वाधीनता सुख आनंद सब किछु छाड़े हवा कुछ ओ एते दूर अच्छा मो शक्ति आपण एपर्यंत देखि नाती महाराज वर्तमान देखिबे साहस मोर कन्या सहित विश्वासघातकता करी खाली विश्वासघातकता नहीं बाबा से दासी को राणी आसन दे मोर असम्मान कर तुम शक्ति को उपहास कर जो बने उन्माद ही ये परी करी ना बेस मोर अभिशाप जजातिर जो बने नष्ट हो से बाध्यत्य लाभ करो ठीक कर चंती बाबा एटा कर उपयुक्त शास्ति महाराज जजाति मु एठी महाराणी के तुमे तुम स्वामी के तुमे चिन्ही पारु ना आश्चर्य निजे निजर सर्वनाश कले ना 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 तुमे दैत्य गुरु शुक्राचार्यंकर कन्या
असंभव को मध्य संभव करी पारो किंतु आज मोर उपरे विधवार जीवन जापन करबा को हेबो ना महाराज मते क्षमा करंतु मते क्षमा करंतु शक्तिर अपव्यवहार कले अनुताप करबा को हुए आज तुमर शक्ति तुमको परास्त करिछि ए विपद बेले आपणी एकमात्र सहाय गुरुदेव महाराणी देवजानी आज अनुताप करुछंती तार प्रत्येक अनुरोध अन्याय हेले मध्य मु पूर्ण करि आसीछि मु जानिथिली देवजानी को तार कृतकर्म बर फल भोग करिया को हेबो केवल देवजानी नुहंती आमे समस्त आज अनुतप्त आपण असाध्य साधन करि पारंती आपण इच्छा कल असंभव कोन एबे वृद्ध को युवक होबार उपाय कहि देवजानी और शर्मिष्ठा संसार को सुखमय करंतु गुरुदेव जजाति पुत्र जदि आयुदान करे तबे जजाति पूर्ण युवक हो पारंती जजाति पुत्र आयुदान हाँ जे आयुदान कर वृद्ध तार जौवन नहीं जजाति हे युवक ना ना मोर संतानर आयुरे युवक हेबी ए जगत मते कौन कहिबो तुमे कौन निजर सुख पाई संतान को बळी देबो स्त्रीर सुख तार संखा सिंधुर आयु टेंगुरा स्वामी जीवन पाई स्त्री संतान को मध्य उत्सर्ग करि पारे मु आपन को पूर्ण युवक करैबी ना मु मोर आयु देबिन बाबांकर अबाध्य मु तुमर अबाध्य हेबी एतरे आश्चर्य बार कोन छ तुमे तबे तुम बाबा को पई जौवन दान करबो नै ना मा जीवन रे जौवन टा त सब जौवन को उपभोग न करी मु ताको दान कर देबी कहि कि महारानी मु मोर जौवन दान करबी महारानी पुरु आय दान करबा को राजी अछि पुरु तुम परि पो जदि मु पाई थांती मु कोन आपनकर पुनि मा हाँ तुमर पु तुमर पु माँ सौ तुम्हारा पु को चुप करा आज थर रानी शर्मिष्ठा मोर सान भूमि आ पुरु हे भी युवराज सिंहासन अधिकारी माँ जा चली जा मो आगुरु जो पु आप माँ को दुख घुंचिया त्याग स्वीकार करेनि से पुरी पु नथिला भलो आमे बाबा पाख को जी विदाय मंत्री महाशय ए राज्यर भार आपण को उपरे मु राणी मान को नहीं भारत भ्रमण जा बेतरे जीवनी मोर ए बुढ़ा पु को छाड़ी मु कौन शांति रही पारिवि तुम्हें जाओ भोनी महाराज को तुम्हें सुखी करा तुमर आउ पुरुर त्याग पाखरे मु हारिगली शर्मिष्ठा महाराज तेन अपेक्षा करचंती पिता Subscribe to our channel. Hey darlings, gantani click cheyadam marchipokandi.